कर चुनाव जीतना चाहते और भ्रष्टाचार की बातें कर रहे हैं भ्रष्टाचार का सबसे बड़ा सरगना भारत की राजनीति में है तो शरद पवार है इसमें मेरे मन में कोई कंफ्यूजन नहीं आप क्या आरोप कर रहे हो हम पर इस देश में कोई भी सरकार में भ्रष्टाचार को संस्थागत करने का काम इंस्टीट्यूशनलाइज करने का काम अगर किसी ने किया तो शरद पवार आपने किया है मैं डंके की चोट पर कहकर आज हम देखते हैं फाजिल हाँ से कई लोग जिनके हाथ से देश के हुक्म थे उनके सोच में बदलाव नहीं आया दो तो चार दिन फैले आठ दिन फैले अमित शाह होम उन्होंने मेरे ऊपर ऐसा किया मेरे बारे में कुछ बातें कही गई उन्होंने कहा कि देश के जितने भ्रष्टाचारी है उनके सूबेदार शरद पवार है अजीब बात है जो आज भी आज देश का होम मिनिस्टर है होम मिनिस्टर ऐसा आदमी है कि जब गुजरात में थे वहाँ कानून का गलत इस्तेमाल किया इसके लिए सुफीम कोर्ट ने उनको गुजरात से तरीका किया था जो आदमी जिसे सुफ्रीम कोर्ट ने तरीका किया था वो आज देश की रक्षा करने की या देश के होम मिनिस्ट्री की जिम्मेदारी लेकर आज दिए गए